दोस्तों ये लड़की YouTube में एक वीडियो देखता है कि एक लड़की अपनी फेस पे प्लास्टिक टेप को चिपका लेता है और उसके ऊपर मेकअप कर देता है, जैसे कि आईब्रो आसानी से बन जाती है। और ये वीडियो देखकर इस लड़की को बिल्कुल भी विश्वास नहीं था, इसलिए वो भी अपनी फेस पे प्लास्टिक टेप को चिपका लेता है और उसकी आईब्रो में ब्लैक कलर की मेकअप कर देती है। लेकिन अब देखना ये है कि इस लड़की की आईब्रो उस लड़की की तरह बन पाएगी, मतलब कुछ भी। उससे पहले दोस्तों आप लोग माँ और कार से किसको चूज करोगी? जो लोग माँ को चूज किया है वो लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि माँ के आगे इस बेजान कार की क्या ही कीमत है। दोस्तों उसके बाद ये लड़की अपनी फेस से प्लास्टिक टेप को उठाने लगती है। अरे दोस्तों ये तो सच में इस लड़की की आईब्रो उस लड़की की तरह बन चुका है, मतलब गजब है।